फिल्मों में आखिर साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं जो शायद से आपको नहीं पता होंगे, तो चलिए जानते हैं। नंबर 1, मैंने ये कभी नहीं सोचा था कि मूवीज में जो हॉर्स के दौड़ने की आवाज होती है वो असल में उनकी असली आवाज होती ही नहीं, वो तो बस कोकोनट को कुछ इस तरह पटकने की होती है। नंबर 2, फिल्मों में जो हड्डी टूटने की आवाज होती है वो असल में सब्जी तोड़ने की आवाज होती है। नंबर 3, मूवीज में बारिश की आवाज भी नकली होती है, उसे बस शक्कर या फिर नमक को गिराकर रिकॉर्ड करते हैं। नंबर 4, फिल्मों में जो थप्पड़ मारने की आवाज होती है वो असल में चप्पल को पीटने की आवाज होती है। नंबर 5, मूवीज में जो पटाखे की आवाज आप सुनते हो उसे असल में कार को बलून के ऊपर चलाकर निकाला जाता है।